हीरो इलेक्ट्रिक डैश स्कूटी का पंचर हो गया और मैं आया हूँ पंचर बनवाने। यहाँ पे बहुत ये चेक हो रहा है कि पंचर है या नहीं। यहाँ देख सकते हैं गाइस, पंचर है यहाँ पे। फैन बंद कर दो ना, हवा आएगा। ये आग लगा के बनाओगे क्या? आप देखो ना। हो गया, पंचर बन गया। एक्स्ट्रा जो रबड़ उसको काट रहा है ना। बिल्कुल बन गया है ना, हवा नहीं निकल रहा। हवा चेक कर लो, इसको दिखाइए। हवा कम है। कहीं भी नहीं है, एक ही जगह पे था। तो मेरा पंचर बन गया है ना।
हो गया, पंचर बन गया। चलो शुक्रिया।